हाय फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चैनल योगी टिप्स। ये मेरा फर्स्ट वीडियो है। मैं चाहती हूँ कि आप मेरे इस चैनल को सपोर्ट करें। जो हमारे इस चैनल में नए आए हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बगल में जो बेल आइकॉन है उसे प्रेस कर लें, जिससे मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। आज का टॉपिक है खांसी। दोस्तों, खांसी दो प्रकार की होती है, एक बलगम वाली और एक सूखी खांसी। यदि आपको सूखी खांसी है तो आप निम्न उपचार कर सकते हैं। पहला उपचार है दोस्तों, मुलेठी को दिन में 2 से 3 बार चूसें। और दूसरा तरीका है भजकटिया की जड़ के 2 चम्मच चूर्ण का काढ़ा बनाकर उसमें पिपल्ली चूर्ण 1 चम्मच मिलाकर दिन में 2 बार पिलाएं, या खुद भी पी सकते हैं। तीसरा है अड़ूसा के पत्ते 2 चम्मच चूर्ण का काढ़ा बनाकर उसमें चुटकी भर पिपली और 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार पिलाएं। और दोस्तों, एक और तरीका है जो आपको बताना चाहूँगी, वो है हर्रा, जिसे हम बाल हड़ कहते हैं। उसे भूनकर उसमें सेंधा नमक मिलाकर उसमें सुपारी जैसे टुकड़े बना लें। दिन में उसे 2 से 3 बार चूसें। बेहड़ा के फल पर उस पर मिट्टी का लेप कर आग पर पकाएं। अच्छी तरह पक जाने पर लेप हटाकर साफ बेहड़ा के छिलके को दिन में 2 से 3 बार चूसें। उपचार के साथ सलाह, ध्यान रखें ठंड की वजह से सर्दी नहीं होती, लेकिन यदि किसी को सर्दी हो गई है तो उसे ठंड से बचाने का उपाय करना चाहिए। कुनकुना पानी पिलाएं, गर्म और हल्का भोजन दें। सर्दी और खांसी खतरा कब? यदि सर्दी खांसी के साथ श्वास की गति बहुत तेज हो गई हो, सर्दी खांसी के साथ पसली चल रही हो तब, सर्दी खांसी के साथ तेज बुखार हो तब, खांसी से निकला बलगम गाढ़ा पीला या खून जैसा हो तब। आई होप इस वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला होगा, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।